الصبح بدا من طلعته والليل अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि चीख आने पर कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए। जो चीख मारे वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह। फिर से बताती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार और, अल्हम्दुलिल्लाह। और जब आपके सामने चीख आने पर कोई अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो आपने कहना है यरहमुकल्लाह। फिर से यरहमुकल्लाह। एक बार और, यरहमुकल्लाह। चलें अब रिवाइज कर लेते हैं। जब आपको चीख आए तो आपने कहना है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो किसी को चीख मारने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहता सुने तो वो कहे यरहमुकल्लाह, यरहमुकल्लाह। तो प्यारे बच्चों, ये थी हमारी आज की 2 दुआएं। अब आप जब भी आपको चीख आए तो आप ये दुआ पढ़ना मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। الصبح بدا من طلعته